अस्सलामुअलैकुम गाइस, कैसे हो आप सब बढ़िया होंगे। मैं लग गया जल्दी जल्दी अपने कबूतरों का लॉफ्ट को खोलने। लॉफ्ट खोलने के बाद आप लोग देख सकते हैं मेरे दोनों के दोनों कबूतर अंदर बैठे हैं अभी। उसके बाद मैं कबूतरी को निकाल देता हूँ बाहर, तो कबूतर अपने आप ही बाहर निकल गए, आप लोग देख ही सकते हैं। और यहाँ से आकर सीधा उड़ गया सीधा रेलिंग पे। देख सकते हैं कितना फुर्तीला है ये कबूतर। फिर ये कबूतरी लग गई इसको देखने की, मैं भी काश उड़ सकती तो मैं भी इसके पास चली जाती। और खरगोश भाई साहब तो वहाँ पे बैठे हैं। उसके बाद मैं कटोरी को ला कर रख देता हूँ। उसके बाद पानी निकाल कर कटोरी में पानी को भर देता हूँ। पानी भरने के बाद मैं हट जाता हूँ यहाँ से दूर। और उसके बाद आकर ये लोग अपना पानी पियेंगे। और गाइस अभी दाना मैं इन लोग को नहीं दूंगा, क्योंकि इन लोग को 5 मिनट बाद ही दाना दूंगा, क्योंकि अभी इन लोग को मैं खोला हूँ बाहर। तो चलिए 5 मिनट हो चुका है तो मैं इन लोग को दाना दे देता हूँ। ये लोग अपने मजे से दाना खा रहे हैं लोग।